हेलो एवरीवन, गीतांजलि आपन सहित जनाछि ओडिया छटपट रेसिपी प्रस्तुत करियो ओडिया प्रसिद्ध खाद्य सोरिष बटा माछ बेसर। आवश्यक इंग्रेडिएंट्स टमाटो, पियाज, सिझा आलू, माछ भजा था माछ, सोरिष बटा आम ये सोरिष 4 टेबल स्पून, सोरिष जीरा 2 टेबल स्पून एवं गोटे बुदा रसुण। एमें पूर्व लुण हलदी एवं लंकागुंडा ऐड कर आम सोरिष जीरा रसुण को 2 मिनट बतुरी 2 मिनट को अध घंटे बतुरी रखी भिजी जापर यह आम ग्राइंडर भल पालिश कर बाटी नहीं। आम पैन रे अल्प तेल नवा 3 ରୁ 4 टेबल स्पून तेल। आम पियाज पकेबा भाजी नवा। गोल्डन ब्राउन करी भाजवा। भाजी आसते आम टमाटो ऐड करवा। सोरिष बटारे अधिक टमाटो पकाइले सोरिष बटा टेस्ट बहुत भल आसते। सोरिष माछ बेसर आम ये 2टी पियाज नहीं एवं 2टी टमाटो। टमाटो मेल्ट करी आसले आम बेसर पकई ना। आम स्वाद अनुसार लुण हलदी लंकागुंड पकई दीचे। पूर्वर स्वाद अनुसार लुण पकई 1 टेबल स्पून हलदी और 1 टेबल स्पून लंकागुंड। तेल बाहर आम कषा। आउे मन पकड़ मसला 4 ରୁ 5 टेबल स्पून सोरिष 2 ରୁ 3 टेबल स्पून जीरा या गोटे बुदा रसुण को आम पानी रे अध घंटे बतुरे रखिले एवं तापरे बाटिले। एथरे आम आलू ऐड कर नहीं। सोरिष बटारे सिझा आलू पकेले बहुत टेस्ट आसता है। आपन छणा आलू अपेक्षा भाजिके आलू पकेबा अपेक्षा सिझा आलू जब ऐड करेंगे तेज यार टेस्ट डिफरेंट आसो। आपन जदि भी चाहते भजी आलू पकेबे तेज पकई पारती। आम पानी देवा। सोरिष बटा बेसर आपन जिते पानी करेंगे से टेस्ट आसो। मसला तेल बाहरी आसला आम पानी ऐड कले यहाँ भल भाव फुटवाई छाड़देवा। यह प्राय 15 मिनट पर्यंत फुटाई छाड़देवा। भल फुटी आसिले आम माछ ऐड करवा। पूरा भल फुटी आसपर माछ ऐड करदे एवं यहाँ 15-20 मिनट पर्यंत फुटाई छाड़देवा स्लो आंच। माछ बेसर को आम 15-20 मिनट फुटाई छाड़दे। माछ बेसर प्रस्तुत हो देखते यार कलर चेंज हो। सर्विंग प्लेट सर्व करते खाଇବା